हेलो फ्रेंड्स, क्या आप लोग भी अपने मोबाइल के कीबोर्ड के साउंड को आपको ऑफ करना है? कीबोर्ड पे जो आप की दबाते हैं, तो बटनें दबाते हैं, आपको उसके साउंड को ऑफ करना है। जो साउंड आता है उसको आपको हमेशा के लिए ऑफ करना है। तो फ्रेंड्स, इस सेटिंग को आपको ऑफ करने के लिए यदि आप लोग न्यू यूजर्स हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, इस सेटिंग को करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद ये आपको ऊपर साइड सर्च का ऑप्शन आपको मिलेगा। सर्च पे सर्च बार पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ आपका कीबोर्ड आ जाएगा। यहाँ आपको एक कीबोर्ड में सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। इस सेटिंग के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद ये आपको दूसरा ऑप्शन मिलेगा, प्रेफरेंसेस। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको शो करेगा। यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा की प्रेस। की प्रेस के ऑप्शन में मिलेगा आपको साउंड ऑन की प्रेस। ये ऑप्शन आपका इनेबल होगा, तो इस ऑप्शन को आपको डिसेबल कर देना है, ऑफ कर देना है इस तरह से। अब आपके की में कोई भी टाइपिंग साउंड नहीं आएगा। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। यदि मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।